अस्सलाम वालेकुम। ये पीसीबी है, ये हमारे पास एक रिपेयरिंग के लिए। इसमें E0 का एरर है ये। तो इसमें E0 का जो कम्युनिकेशन एरर होता है अमूमन, तो इसमें E0 का एरर आया है। ये TCL में और डॉलर्स में अब आम लगती है ये पीसीबी, और भी काफ़ी ब्रांड ये इस्तेमाल कर रहे हैं पीसीबी। तो इसमें E0 का जो एरर है वो कम्युनिकेशन एरर होता है। तो इसमें ये जो लगा होता है रिएक्टर इसके अंदर होता है, इसको बाकी चीज़ों की लगाने की ज़रूरत नहीं होती, कुछ भी रिएक्टर वगैरह। तो इसको हम डायरेक्ट ही यहाँ पे देखें, ये कम्युनिकेशन वायर है, ये वाली हमारी है कम्युनिकेशन वायर। और इसके साथ ये जो लगी हुई है दूसरी जो आपको नज़र आ रही है वायरें, ये सारी जो वायरें हैं ये आपके को पता ही है ये कौन कौन सी चीज़ों की है। ये हमारी L की है और ये हमारी N की है। तो इसको अब हम देंगे वोल्टेज। इसको वोल्टेज देने का तरीकाकार वही है जो आम पीसीबी को होता है। हर पीसीबी को वोल्टेज इसी तरह दिए जाते हैं, तो इसको भी हम वोल्टेज इसी तरह ही देंगे। ये देखें, एक मैं लगाऊंगा इसके यहाँ L पे, ये देखें, और सॉरी ये लग गई L पे, ये लगानी है। वैसे इसमें फ़र्क नहीं पड़ता इसी में, तो ये मैं लगाता हूँ यहाँ पे। तो ये कम्युनिकेशन वाली, इसको बचाना है हमने, साइड पे कर देना इसको मैं करूँगा इसके अंदर, यहाँ पे इसको लगा दूंगा। तो यहाँ पे ये देखें जी, यहाँ पे इसको ज़रा लगा देते हैं। तो अब मैं इसको लगाऊंगा, तो लगा के देखते हैं अब हम कि इसमें कैपेसिटर चार्ज हो रहे हैं या इसमें नहीं हो रहा है, या क्या मसला मसाइल है, इसमें एसएमपीएस सप्लाई ऑन हो रही है या नहीं। इसको मैं ऑन करके अभी देखता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको ऑन कर दिया है, तो इसकी एसएमपीएस सप्लाई भी ऑन नहीं हुई, लेकिन जो लैंप था वो जल के बंद हो गया। इसका मतलब ये होता है कि इसके कैपेसिटर जो है ये चार्ज हो चुके हैं। तो अब मैं इसको करता हूँ डिस्चार्ज दोबारा इसको। ये देखें, मैंने इसको लगा दिया है। तो अब इसको करेंगे हम डिस्चार्ज जी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इसके यहाँ पे ये देखें कि इसको मैंने डिस्चार्ज, ये देखें डिस्चार्ज हो गया। तो अब इसका एसएमपीएस सप्लाई ऑन नहीं हो रही। एसएमपीएस सप्लाई में मसला ये है कि इसकी आप देखेंगे ये पावर आईसी जो है ये लगा हुआ है आपके सामने, ये देख सकते हैं आप। तो ये एक दो जगह से ये देखें बर्न हुआ है, आपको भी नजर आ रहा है। तो अब इसको हम करेंगे चेंज करके। अब हम इसको, ये देखें हीट भी हुआ, हल्का सा हीट भी है, तो इसको चेंज कर देते हैं। चेंज करने के बाद इसको चला के देखते हैं। अभी मैं करता हूँ इसको चेंज, तो ऑफ कैमरा इसको चेंज कर देता हूँ ताकि जरा टाइम का ज़्यादा ना हो। तो पहले आपने देखा यहाँ से बर्न था, तो ये अब हमने डाल दिया नया ये। तो ये नंबर है मेरा, और आपको ज़रा इस वीडियो के हवाले से ये बात बताना चाहता हूँ कि मैंने एक फ्री ऑफ कास्ट बाई कोर्स तैयार किया है। ये नंबर है मेरा। जिस बंदे ने ये फ्री ऑफ कास्ट कोर्स है, पीसीबी रिपेयरिंग का बहुत अच्छा कोर्स है, बड़ा अच्छा कोर्स मैंने बनाया है, वो आपके लिए बनाया है, आप भाइयों के लिए बनाया, तो वो आप मुझसे ले सकते हैं सिर्फ फ़ोन कॉल पे। व्हाट्सएप पे कोई राब्ता नहीं, कोई चीज़ नहीं, सिर्फ फ़ोन करें तो वो ले सकते हैं। अगर किसी ने रिपेयरिंग करानी हो तब भी नंबर। अब इसके करेंगे हम पूरे, ये देखें जी इसकी कम्युनिकेशन दोबारा, ये एल वाली यहाँ पे इसके ये लगा दी मैंने इस तरह, ये देख सकते हैं आप। ये इसके पूरे ये कम्युनिकेशन जो कनेक्शन है ये मैं आपके सामने इसलिए बार बार करता हूँ। ये देखें इसके अंदर हमने नई चीज़ें निकालते हैं अब। तो इसकी कम्युनिकेशन वाली ये पड़ी है, ये इसको कम्युनिकेशन करके कम्युनिकेशन इसकी यहाँ से निकालते हैं ये बार। तो मैं बार बार आपको इसलिए बताता हूँ कि अक्सर मुझे ये दोबारा कमेंट्स करते हैं जी आपने ये नहीं बताया। भाई मेरी तो कोशिश होती है कि मैं आपको हर चीज़ बताऊँ। ये देखें, ये मैंने सारा इसकी कम्युनिकेशन कर ली। अब इसके लगाते हैं सेंसर। ये इसके सेंसर दो एक साथ और ये एक साथ, ये देख सकते हैं। तो ये भी बता देता हूँ, फिर इनकी कंप्लेन आ जाएगी जी आपने ये नहीं बताया। ये देखें जी, ये जो इसके साथ ये वाला लगा होता है जी, ये वाला जो है ये होता है इसका डिस्चार्ज टेम्परेचर सेंसर। ये वाला इसका ये इधर जो होता है ये वाला होता है डिस्चार्ज होता है। इसके आगे होता है ये वाला एम्बिएंट जो बाहर की तरफ होता है। इसके बाद जो लिक्विड का होता है ये वाला होता है, ठीक है। ये मैंने आपको इसलिए बता दिए कि आप फिर कहते हैं कि ये हमें चीज़ नहीं बताई। कोशिश होती है भाई, बाकी देखें कोई चीज़ रह भी जाती है, कभी कोशिश होती है कि हर चीज़ मैं बताऊँ आपको, लेकिन रह भी जाती है तो माजरत। तो अब इसके बाद हम इसको चला के देखते हैं कि हमने ये किया तो इसकी लाइट भी ऑन हुई या नहीं, ये एसएमपीएस सप्लाई ऑन हो रही नहीं। इसको चलाते हैं अभी हम, ये मैंने प्लग इन कर दिया इसे। तो अब इसको हम ऑन करते हैं जी, अभी हो जाएगी ऑन ये, और ये देखें ये अभी ऑन हो गई है। तो इसकी लाइट देखते हैं अभी, क्योंकि ये कुछ टाइम लेती है ऑन होने में, थोड़ा सा वक्त। तो अब देखते हैं इसे हम।
ये ऑन इसलिए नहीं हुई, इसकी वायरें नहीं लगाई हमने, दोबारा लगाते हैं जी। ये देखें जी, ये रह गई थी लगने वाली, ये इससे के साथ ये उतर गई थी एक, तो ये दोबारा लगाते हैं, इसलिए नहीं ऑन हुई। तो ये हमारा ऑफ है, इसको ऑन करते हैं दोबारा। बाकी भाई कोर्स हमारा बड़ा अच्छा है, आप लेना चाहें, ये देखें ऑन होगी तो ज़रूर लें भाई, इसमें आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा मेरा भाई, ताकि आप काम अपना ये चल के, मेरा ये देखें ये सेट टेम्परेचर इसका मेरे हाथ में, ये इधर करें, ये कैमरे को ज़रा करें, ये देखें सेट टेम्परेचर 16 है, ये देख सकते हैं आप, ये ऑन कर दिया मैंने। ये इसका इंडोर का, ये पड़ी इंडोर, ये इसकी मोटर पड़ी है, ठीक है जी, ये वाली है, और ये इसका आउटडोर सर्किट है मुकम्मल, कंप्रेसर हमने लगा दिया इसको। तो एक भाई का कमेंट था कि इसमें कंप्रेसर कौन सा लगता है, भाई इसमें इसका अपना कंप्रेसर लगाया जाता है, जो इसका अपना होता है वही लगाते हैं हम। T3 मॉडल है ये दूसरा कंप्रेसर इसमें काम सही नहीं करता, इसलिए वही लगाया जाता है जिसका अपना जेन्युइन है। तो कंप्रेसर आपको पता है कि सारे हमारे पास मौजूद होते हैं, हर तरह का कंप्रेसर होता है। तो अब ये इसको चलाते हैं, अब हम क्यों ऑन कर दिया, तो अभी कुछ टाइम के बाद ये ऑन हो जाएगा कंप्रेसर इसका। तो बाकी इसमें आपको जो कोर्स हम देते हैं उसमें भी कोई आपको समझ ना बात आए तो ये देखें कंप्रेसर ऑन हो चुका है जी इसका, ये देखें जी कंप्रेसर हो गया, ओके हो गया। देखें इसका पावर आईसी जल गया था, जिसकी वजह से ये इसमें प्रॉब्लम आई, तो वो हमने डाल दिया, तो इसकी ये देखें ये हमारी जो है ये ओके हो चुकी है पीसीबी। उम्मीद है कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को इस वीडियो में से भी मिला होगा। तो ये शुक्रिया जी, वीडियो देखने का आपका बहुत शुक्रिया, क्योंकि इसमें हमने आपको काफ़ी चीज़ें जो है बताई हैं। जो मेरी कोशिश ये होती है कि कोई भी मेरा भाई हो उसको हर चीज़ मैं बिल्कुल ओके बताऊं, ताकि वो अपना काम कर सके, उसमें कोई मसला मसाइल हो तो वो हमसे डील कर ले, देख ले, पूछ ले। हमसे नंबर आपके सामने है, ये मसला मसाइल अगर आपने काम सीखना तब भी इस नंबर पे रब्ता आप कर सकते हैं, काम करवाना हो तब भी, कोर्स लेना हो तब भी। शुक्रिया जी, इसके साथ ही जी खुदा हाफिज़। ये जो वीडियो आज मैं बना रहा हूँ ये पीसीबी की वीडियो है, जो पीसीबी क्लास है रिपेयरिंग की, हमने एक कोर्स तैयार किया आपके लिए। जो मेरे भाई फ्रिज एसी का काम करते हैं उनके लिए बड़े मसले मसाइल इसमें होते हैं। जब भी कोई एरर आ जाए, E5, E7, F1 कोई भी एरर आ जाता है तो उनके लिए ये बड़े मसले मसाइल आ जाते हैं कि भाई इसको कैसे हल करना है, इसको किस तरीके से करना है। तो मैंने इसके पूरा एक डिटेल कोर्स आपके लिए बनाया है। जैसे कि हम प्रोफेशनल तरीके से यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये देखेंगे हमारे पास हर तरह का पार्ट्स अवेल होता है, सब कुछ होता है। और जो बंदे हमसे आगे काम करते हैं, मिसाल के तौर पर कोई भी मसला मसाइल हो तो हम यहाँ पे ये उसको ये पूरा हम डायग्राम भी हमारे पास हर तरह के होते हैं, तो हम बताते हैं कि कोई एरर है तो इस आईसी में है, फॉल्ट इसमें है, इसमें है, या ये जो पिन आ रही है यहाँ पे जाके कितने वोल्टेज कहाँ पे क्या होगा, क्या हो जाए, तो क्या मसले मसाइल आएंगे इसमें। तो आपके लिए थोड़ा सा मसला हो जाए, मिसाल को सेंसर खराब हो जाता है, आपको ये नहीं पता है कि ये सेंसर कौन सा है, इसमें किस तरीके से काम कर रहा है, ये पीटीसी है, एनटीसी है, ये किसका फंक्शनल क्या है, ये पूरा मैं आपको बताऊंगा कि इसमें किस तरीका से ये काम करेगा, ये कैसे काम करेगा, इसको चेक कैसे करना है, लगाना कैसे है, इसकी टेम्परेचर कैसे चेक करनी है आपने, क्या है सारा। बाकी ये स्टूडेंट हमारे बैठे ये काम कर रहे हैं, हमारे जो पूरे डिटेल के साथ काम करते हैं हमें यहाँ पे, क्योंकि इन पर डायग्राम होते हैं सारे मुकम्मल। तो इसलिए ये हमने कोर्स तैयार किया मैंने, ताकि आप एक एक छोटे छोटे काम के लिए भागते हैं तो आपको वहां पे ये पूरी अवेयरनेस मिल जाए, ताकि आप वहां बैठ के आप काम कर सके, वहीं बैठ के आप पूरा काम करें, ताकि आपको ये पता हो कि ये जो काम है ये किस तरीके से है। कोई एरर मिसाल के तौर पर F1 एरर आ गया, ये देखिए F1 है, F1 का हम आपको बताएंगे कि F1 एरर है जो इसका है, E5 है, यहाँ से आया, ये चीज यहाँ से आई, यहाँ पे वोल्टेज चेक आपने कैसे करनी है, किस तरीका से क्या करना है। और जिस बंदे ने भी ये कोर्स लेना हो मुझसे, तो वो भाई ये देखें फ्री है, पैसे नहीं है, इस नंबर पे राब्ता करें मुझसे, लेकिन व्हाट्सएप पे राब्ता नहीं करना मुझसे, कोई कॉल नहीं, कोई मैसेज, इस पे राब्ता करे तो मैं आपको व्हाट्सएप पे इसका लिंक सेंड कर दूंगा, जो आपके लिए फायदेमंद होगा। शुक्रिया जी वीडियो देखने का, आप तावन करें, खुदा हाफिज।